आपको पता है आपके स्नोरिंग या खर्राटे सिर्फ आपकी नींद को ही डिस्टर्ब नहीं कर रहे, वो आपके लीवर को भी परेशान कर सकते हैं। जी हाँ, जब रात को आप खर्राटे लेते हैं या आपको स्लीप एपनिया होता है तो आपके लीवर में ऑक्सीजन की कमी की वजह से काफी स्ट्रेस होता है। हमारे जैसे देश में जहाँ पे फैटी लीवर एक बहुत ही आम समस्या है, अगर किसी को स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम है तो उसका फैटी लीवर कई गुना तक बढ़ने के चांसेस होते हैं। अगर कई सालों तक फैटी लीवर की समस्या किसी को है तो उसे लीवर सिरोसिस होने के चांसेस होते हैं, जिसमें उसका लीवर पूरी तरीके से डैमेज हो सकता है। अगर आप रोज रात को खर्राटे ले रहे हैं और आप फ्रेश फील नहीं कर रहे हैं तो इससे सिर्फ आपकी नींद डिस्टर्ब नहीं हो रही है, आपका लीवर भी परेशान हो रहा है। अपने आप को इस बीमारी के लिए स्क्रीन करा के अपने आप के लिए टेस्ट कराएं और ट्रीटमेंट के बारे में जरूर सोचें।